यहाँ पर भीम और उसकी बहन कुछ ढूंढ रही होती है। तभी भीम को एक साड़ी का टुकड़ा दिखता है और उसको ध्यान आता है कि अबे ये तो मम्मी का साड़ी का टुकड़ा है। तभी भीम चल देता है साड़ी को देखने, लेकिन तभी देखता है कि एक डॉगी साड़ी को फाड़ रहा होता है। तो भीम साड़ी को डॉगी से बचाने के लिए इसी के चक्कर में साड़ी को इतना जोर से खींचता है कि साड़ी का दो भाग हो जाता है और डॉगी तो सीधे जाकर भीम के बहन के हाथ में गिरती है। तभी वहाँ पर भीम की माँ आ जाती है और साड़ी का यह हाल देखकर भीम पर गुस्सा करने लगती है। लेकिन तभी भीम डॉगी की ओर इशारा कर कहता है, लेकिन डॉगी बोलता है मैंने नहीं किया। फिर भीम की मम्मी उन दोनों को कुछ नहीं कहती है और उस साड़ी को काट कर एक प्यारा सा गमछा बनाकर दोनों को दे देती है। और मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू।